हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। कल लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि क्रॉस वायर कैसे बनती है, स्ट्रेट वायर कैसे बनती है और कहाँ पे यूज़ की जाती है। उस दिन भी मैंने आपको बताया था कि जब भी हम सेम डिवाइसेस को कनेक्ट करना चाहते हैं, जहाँ पर हम सेम डिवाइसेस को कनेक्ट करना चाहते हैं वहाँ पे यूज़ करते हैं। सेम डिवाइसेस के लिए हम वायर यूज़ करेंगे, कौन सी? क्रॉस केबल। क्रॉस केबल क्रॉस केबल बनती कैसे है? क्रॉस केबल बनाने के लिए आपको स्टैंडर्ड ए के साथ स्टैंडर्ड ए को कनेक्ट, स्टैंडर्ड बी को कनेक्ट करना पड़ता है। स्टैंडर्ड ए को बी से कनेक्ट कर दीजिए या स्टैंडर्ड बी को, एक ही बात है, एक साइड में बी होना चाहिए, एक साइड में ए होना चाहिए, तो वो क्रॉस केबल बन जाएगा। सेम डिवाइसेस का मतलब क्या है? सेम डिवाइसेस का मतलब है, मान लीजिए आपको सिस्टम को सिस्टम से कनेक्ट करना है, तो आप क्या यूज करोगे? क्रॉस केबल यूज करोगे। ये देखिए कॉपर क्रॉस ओवर लिखा हुआ है, क्रॉस केबल लिया। आप क्रॉस केबल से सिस्टम को सिस्टम से कनेक्ट करोगे, या स्विच को स्विच से कनेक्ट करना है, सेम डिवाइसेस, तो भी आप क्या यूज करोगे? क्रॉस केबल यूज करोगे। ये देखिए, क्रॉस केबल को क्रॉस केबल से मैंने कनेक्ट कर दिया। ये थोड़ी देर में ग्रीन हो जाएगा। ऑरेंज लिसनिंग लर्निंग मोड है। स्विच के 4 मोड होते हैं, रेड ब्लॉकिंग, ग्रीन फॉरवर्डिंग, ऑरेंज लिसनिंग एंड लर्निंग। तो ये लिसनिंग लर्निंग मोड में है, थोड़ी देर में ये ग्रीन हो जाएगा। अगर मैं इसे स्ट्रेट केबल से कनेक्ट कर देती, अगर मैं इसे स्ट्रेट केबल से कनेक्ट कर दूं, तो ये देखिए रेड है, ऊपर वाला ग्रीन हो गया, लेकिन ये रेड है यानी ब्लॉक्ड है, क्योंकि गलत वायर से ये कनेक्टेड है। तो सेम डिवाइसेस को आप क्रॉस केबल से यूज करेंगे। दूसरा है आपका, अगर आपको डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करना है, डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए आप क्या यूज करोगे? स्ट्रेट केबल। स्ट्रेट केबल स्ट्रेट केबल कैसे बनती है? ए को ए से कनेक्ट कर दीजिए, या बी को बी से कनेक्ट कर दीजिए, तो ये स्ट्रेट केबल बन जाएगी। मैं कनेक्ट करके भी आपको दिखाती हूँ। एक स्विच लिया और एक सिस्टम ले लिया। इसको अगर हमें कनेक्ट करना है, ये देखिए यहाँ पे आपको लिख के दिखा रहा है, कॉपर स्ट्रेट थ्रू केबल है। स्विच से सिस्टम को कनेक्ट कर दीजिए, ग्रीन रहेगा, कनेक्ट प्रॉपर कनेक्ट हो गया। अब ये कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए हम स्ट्रेट केबल यूज करते हैं। ए और बी जो मैं आपको यूज करा रही हूँ, ये भी मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड है। कौन सा स्टैंडर्ड है? 568। ए स्टैंडर्ड क्या कहता है? 568 ए स्टैंडर्ड होता है ग्रीन वाइट, ग्रीन ऑरेंज वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ऑरेंज, ब्राउन वाइट, ब्राउन। और 568
बी अरेंजमेंट क्या होता है? ऑरेंज वाइट, ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट, ऑरेंज, ब्राउन वाइट, ब्राउन। इस अरेंजमेंट से आप क्रॉस वायर और स्ट्रेट वायर बनाते हैं। देखिए, क्रिम्पिंग करने के लिए आपको कनेक्टर, क्रॉस वायर और स्ट्रेट वायर बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको दिखा रही हूँ। आपको एक ऐसा एक क्रिम्पिंग टूल चाहिए, एक पिलर चाहिए, एक कटर चाहिए, ये आपका केबल टेस्टर है, ये है RJ45 कनेक्टर, और ये है कोई भी ट्विस्टेड पेयर केबल आप ले सकते हो, कैट 5, कैट 6, कोई भी, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्रिम्पिंग सबकी, सब में 4 पेयर होते हैं। जो मैंने अभी आपको अरेंजमेंट बताई है उसके हिसाब से क्रिम्पिंग की स्ट्रेट वायर और क्रॉस केबल कैसे बनेगा वो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सारे सामान आपको चाहिए आपको क्रिम करने के लिए। तो इसमें देखिए, ये देखिए क्रिम्पिंग की ये वाली जो जगह है, ये आपका इस पे एकदम जो जहाँ से आप कट करते हो, ये देखिए पूरा फिट बैठ जाता है। यहाँ से हम वायर को कट करेंगे क्रिम्पिंग टूल में। तो और उसके बाद ये हमारा पिलर है, इससे हम करते हैं। ये RJ45 कनेक्टर है जिसमें हम क्रिम्प करते हैं। इसमें 8 पिन्स ये बनी हुई है, ये हमारे वायर में जाके अटैच हो जाती हैं, जिससे आपकी वायर कनेक्ट होती है और आगे कम्युनिकेशन होती है। यहाँ पे पीछे के साइड से देखिए, कुछ साइड आपका पतला है और एक साइड चौड़ा है, जिसमें जाके आपकी ये वायर यूटीपी वायर आपकी कनेक्ट होती है। 4 पेयर की ये वायर्स है, ये आपकी उसमें जाके कनेक्ट हो जाएगी। इस तरह से क्रिम्प होके दिखती है ये, देखिए। इस पिलर से आपको इसको पीलिंग करना होता है। ये देखिए, ये कट करके हल्का सा आप कट लगा के और इसको स्क्रॉल करके निकाल लीजिए। ये आपकी 4 पेयर्स आपके इसमें दिखने लगेंगे। ये चारों पेयर आपको इसमें दिखते हैं। और बीच में ये जो आ रहा है, ये आपका जो आप STP वायर लेते हो, तो जो आपकी शील्डिंग होती है वो यही होती है। ये शील्डिंग है आपकी। ये देखिए, अब आपको इनके सारे ट्विस्टिंग खोलनी है। ये चारों पेयर की शील्डिंग, जो बीच की वायर थी वो मैंने काट दी है, और ये चारों पेयर की ट्विस्टिंग को खोल लीजिए। चारों पेयर की ट्विस्टिंग को ऐसे खोल के स्ट्रेट कर लीजिए। किसी भी तरह आपको सारी वायर्स स्ट्रेट करनी है, और किसी भी एक अरेंजमेंट में, जैसे यहाँ पर और कोड बी हम ले रहे हैं, ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट ब्राउन, यहाँ से स्ट्रेट करके एकदम सीधा स्ट्रेट कट करना है आपको, ताकि ये प्रॉपर एकदम हमारे वायर में अंदर जाके कनेक्ट हो जाए। आपको अरेंजमेंट का ध्यान रखना है, अरेंजमेंट चेंज नहीं होना चाहिए। इसको RJ45 में ऐसे अंदर करिए, स्ट्रेट अंदर जाना चाहिए, और अंदर जाके यहाँ से देखिए सारी वायर्स आपको दिखाई दे रही हैं। ये सारी वायर्स आपको यहाँ से दिखाई दे रही हैं। सारी वायर्स देख के और इसको क्रिम्पिंग टूल में अंदर करके ऐसे करके, और इसे हमें एकदम अच्छे से क्रिम्प कर देना है, ताकि ये वायर क्रिम्प हो जाए। तो इस तरह से आपको एक दूसरे साइड भी करना है ऐसे ही क्रिम्प। अगर आप दूसरे साइड भी सेम अरेंजमेंट लेते हैं तो ये स्ट्रेट केबल बन जाएगा, और डिफरेंट अरेंजमेंट लेते हैं तो क्रॉस बन जाएगा। तो इस तरह से आप क्रिम्पिंग करके अपनी वायर बना सकते हैं। स्ट्रेट केबल भी और क्रॉस केबल भी क्रिम्पिंग करना आपको मैंने सिखा दिया। अगर आप बी स्टैंडर्ड से बनाना चाहें तो बी स्टैंडर्ड से यूज़ कर सकते हैं। ए स्टैंडर्ड से यूज़ करना चाहें तो ए स्टैंडर्ड से यूज़ कर सकते हैं। किसी भी स्टैंडर्ड से यूज़ कर सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
और अगर आपको क्रॉस वायर बनाना है तो एक साइड ए और दूसरी साइड बी बनाना पड़ेगा। थैंक यू।